पागल है ये तू? क्या हो गया? रुमाल है क्या? अरे रे रे, हाथ गंदा हो गया। रुमाल तो तेरे पास रुमाल है? हल्का सा थोड़ा इस पे पोंछ दो। हल्का सा गंदा, हल्का सा गंदा हो गया। अरे बस हल्का सा गंदा है। अरे बस सुना। रुमाल है क्या? रुमाल रुमाल पूछ लूँ क्या? नहीं यार, हल्का सा नहीं। अरे हल्का सा पूछ रहा हूँ दोस्त, गंदा हो गया। नहीं, काय के पूछे? आपको गंदा मैं हो गया। बता भी रहा हूँ और उन रहे मेरे को। अरे बस साफ कर रहा हूँ ना। अरे छूना गया, हाथ गंदा हो गया, क्या किया? मैं तो ना क्या आया हूँ। आप नए नहीं ऐसा लग रहा है। क्या हुआ? क्या हुआ? क्या तो आज पूछा? मैं काय को पूछूं? मैंने तू नया है क्या? गाली क्या देते हो? अरे कोई नहीं, आपकी शर्ट गंदी लग रही थी इसलिए साफ कर दी थोड़ी। अरे थोड़ा हाथ गंदा हो गया था मेरा। प्रॉब्लम क्या है तुम्हारी? अरे थोड़ा हाथ गंदा हो गया था, साफ कर दिया है सर। क्या ये? कुछ नहीं है सर। लगाया अभी? क्या लगा लो यार। क्या लगाया? अरे क्या कुछ नहीं है लगाया सर। आपने? ये देखो, क्या लगाया? क्या ये देखो ना, बताता हूँ। हाथ गंदा हो गया, बोल दिया।